ਰੇਸ਼ਮ ਮਲ ਅਤੇ ਆਸ਼ਾ ਮਲ ਵੱਲੋਂ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਪਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਆਪਣੇ ਸਵਰਗਵਾਸੀ ਬੇਟੇ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਵਿਦਾਸ ਮਿਸ਼ਨ ਹਸਪਤਾਲ ਨੂੰ ਇੱਕ ਵੈਂਟੀਲੇਟਰ ਮਸ਼ੀਨ ਦਿੱਤੀ ਗਈ, ਜਿਸ ਤੇ ਕਾਂਸ਼ੀ ਟੀਵੀ ਦੀ ਸਮੂਹ ਟੀਮ ਵੱਲੋਂ ਮਲ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਵਿਦਾਸ ਮਿਸ਼ਨ ਹਸਪਤਾਲ ਪਲਾਈਗੇਟ ਫਗਵਾੜਾ ਵਿਖੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਤੋਂ ਰੇਸ਼ਮ ਮਲ ਅਤੇ ਆਸ਼ਾ ਮਲ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣੇ ਸਵਰਗਵਾਸੀ ਬੇਟੇ ਸੰਦੇਸ਼ ਮਲ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵੈਂਟੀਲੇਟਰ ਮਸ਼ੀਨ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। इस मौके हस्पताल विच विशेष तौर पर पहुंचे कांशी टीवी के चेयरमैन हंसराज बंगा, ट्रस्टी भोली रंधावा ते कमलजीत बंगा ने जिथे मल परिवार के इस नेक उपराले की शलाघा की, उत्थे ही उन्हों का धन्नवाद भी किया। उन्होंने कहा कि अजिहे दानी सज्जना करके ही यह हस्पताल चलता है तो गरीब लोगों का बहुत घट पैसे विच इलाज होंदा है। इस हॉस्पिटल में जो साडे एक बहुत ही वड्डे सेवादार, महान सेवादार धर्मी बंदे आ, जिन्हां ने आ जो वेंटिलेशन मशीन आ, इन्हां ने जो साडे की सत्कारयोग भैन जी आशा मल जी ते वीर साडे रेशम मल जी, जिन्हां दा बेटा संदेश कुमार जी मल, उन्हां दी याद विच ये वेंटिलेशन मशीन दित्ती है सेवा लई कि इत्थे किसी दी होर दा इलाज हो सके, किसी नूं ऑक्सीजन मिल सके, ताकि किसी दा इलाज हो सके, वो अपना जिद्दां कह दो कि जिंदगी सोहनी जी सके। ते उन्हां ने अपनी याद विच ये संदेश कुमार दी याद विच उन्हां दे माता पिता ने यह मशीन डोनेशन की इस हॉस्पिटल नूं ते धन्नवाद करते हैं इदां दानी पुरशां दा। हॉस्पिटल विच बहुत सारियां होर भी चीज़ां की जरूरत आ, जिहड़ियां कि लोड़ वास्ते लोड़वंदां लई मदद करन वास्ते बहुत सारियां होर मशीनां की लोड़ है। तो सानूं आपां नूं इस हॉस्पिटल नूं गुरु दे मिशन दे हॉस्पिटल नूं वध चढ़ के सहयोग दईए। इत्थे आपां जो भी सेवा भेजनी चाहुंदे आ भेज सकते हैं, ताकि जो भी कोई भी जीव इत्थों खुशी ना ठीक होकर जाएगा, वो तुहानूं आशीर्वादां देवेगा। अज इत्थे श्री गुरु रविदास मिशन हॉस्पिटल दे विच पूरी कांशी टीवी टीम इत्थे आई हैगी आ। असीं डॉक्टर राहुल कमलजीत बंगा इत्थे असीं जिहड़े आए आ, जिहड़ा ऑपरेशन रूम दे विच वेंटिलेटर दी मशीन जिहड़ी आई हैगी आ, ये असीं बहुत बहुत धन्नवाद करदे आ श्री रेशम लाल मल आशा मल, जिन्हें अपने बेटे संदेश कुमार के याद विच इहदी मशीन लाई हैगी आ। इन्हीं पूरे पैसे इस मशीन के दिते हैगे आ। असीं पूरी हॉस्पिटल टीम, कांशी टीवी टीम, आशा मल जी का, रेशम मल जी का बहुत बहुत धन्नवाद करते हैं। बाकी आड़ा हॉस्पिटल हैगा जिद्दां तुसीं सारिआं नूं पता हैगा, ये श्री रविदास मिशन हॉस्पिटल हैगा पलाई रोड फगवाड़े ते। हॉस्पिटल जिद्दां चलाया सीगा बहुत वधिया तरीके नाल ये हॉस्पिटल चल रहा हैगा आ। असीं इत्थे बहुत ही सस्ते रेटां ते पेशेंट नूं देखदे हैगे आ। सिर्फ 30 रुपए दे विच पर्ची आ डॉक्टर नूं मिलण वास्ते, जिहड़ी आम करके 200 तो 500 रुपये तक पर्ची हुंदी देखण वास्ते। बाकी इत्थे ICU यूनिट वो भी खुला हैगा आ, अल्ट्रासाउंड स्कैनिंग दा वो भी चलदा हैगा आ, अखां दा भी चलदा हैगा, गायनी दा भी चल इत्थे ऑपरेशन हो रहे हैगे आ। बाकी असीं सारिआं दा धन्नवाद करदे हैगे आ जिहड़े इहनूं सपोर्ट करदे हैगे आ, जिन्हां दे पैसे सपोर्ट कीते पैसे दे नाल ही ये हॉस्पिटल चल रहा हैगा। बहुत वधिया बिल्डिंग बनी हैगी आ। इहो जिहा हॉस्पिटल सानूं इंग्लैंड दे विच भी देखण नूं नहीं मिलदा, इन्ना साफ ते सुथरा, बहुत ही वधिया तरीके दे नाल डॉक्टर जी जिहड़ा काम अपनी जॉब पूरी निभा रहे हैगे आ। बहुत बहुत धन्नवाद तुहाडा सारिआं दा जी। जय गुरुदेव, धन गुरुदेव। पहलां तां मैं अज श्री रविदास मिशन हॉस्पिटल पलाई रोड विखे कांची टीवी की पूरी टीम पहुँचण ते इन्हां दा धन्नवाद करदा। जिवें कि भैन जी होणी दस्सिया कि साडे तो इंग्लैंड तो जिहड़े सज्जण श्रीमती आशा मल जी, श्री रेशम मल जी, उन्होंने अपने बेटे की याद विच संदेश कुमार मल जी की याद विच एक वेंटिलेटर जो मशीन आ वो हॉस्पिटल नूं डोनेट कीती है। उन्हां सारे वीरां दा, उन्हां भैणां दा जो भी साडे इस हॉस्पिटल लई दान दिंदे आ, उन्हां सारिआं दा ही मैं अज कांची टीवी के माध्यम राहीं आप सब का धन्नवाद करदा हाँ जी।